أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم اللہ تعالی علیہ واتونی مسلمین بارگاہ رب العزت دے وچ حمد ادرانہ پیش کر کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دی پاک بارگاہ دے اندر ہدیہ درود و سلام پیش کرو بسم اللہ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نستعین صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین قل هو الله احد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سلام عليك يا رسول الله وعلى سبك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى سنته وسلم عليك يا رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله تو سونا بیٹھ جاؤ نا پیچھے بندے نے میرا سونا ادھر سامنے آ جاؤ اگاں تو اتھو لا دے نہیں کرنی اللہ دی ذات پاک نے سیدنا سلیمان علیہ السلام دا جڑا خط سی ملکہ سبا دی بادشاہ بلقیس دی طرف اس دا مضمون ذکر فرمایا ہے سیدنا سلیمان علیہ السلام نے بلقیس دی طرف لکھیا انہو من سلیمانا کہ اے سلیمان علیہ السلام دی طرفوں ہے وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ اور اے اللہ دے نام دے نال شروع کرنا جو رحمان اور رحیم ہے اللہ تعالو علیہ تسی میرے مقابلے دے اندر تکبر تے غرور نہ کرو واتونی مسلمینا اور چلے آؤ میرے کول فرما بردار بن کے سر تسلیم خم کر کر بس اتنا ہی مضمون ہے اور مختصر اللہ دی ذات پاک دے نام دے نال شروع کیتا گیا ہے اور تکبر اور غرور نبی دے مقابلے دے وچ اس نوں ذکر کیتا گیا ہے کہ اے تکبر اور غرور تسی میرے مقابلے دے وچ نہ کرو واتونی مسلمینا میرے کول چلے آؤ فرما بردار بن کے عرف روم سیدنا سلیمان علیہ السلام دا جڑی دعوت بلقیس نوں جناب نے ایمان دی دتی اس دے اُتے گفتگو فرمان لگے نے اور اسے نوں ہی بیان فرمان لگے نے اس دی وضاحت ہے پوری جناب فرما دے نے پیدا کردنے سلیمان و بلقیس را کہ خالصاً لامر اللہ ہست در جاہ دے ایمانے تو سیدنا سلیمان علیہ السلام دا بلقیس نو واضح فرما دینا کہ تیرے ایمان دے متعلق جیڑی میں کوشش کرنا ماں پیا ایک خالص اللہ دی ذات پاک دے حکم دے نال ہے یک ذرہ گردے نیست مرا کہ ایک ذرے دی غرض نہیں مینوں نہ در نقشے تو نہ تیرے نقش دے اتے و نہ در حسن تو اور نہ تیری صورت دے حسن دے اتے و نہ در ملک تو اور نہ تیری بادشاہی دے متعلق سلطنت دے متعلق تو سیدنا سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ جیڑی دعوت ایمان میں تینوں دینا پیاما اے اللہ دی ذات پاک دے حکم دے نال اور مینوں تیری کسے چیز دے نال کوئی غرض نہیں آئے گی
ना तेरी सल्तनत दे नाल, ना तेरे मुल्क दे नाल, ना तेरी शक्लो सूरत दे नाल, ना तेरे हुसन दे नाल। ये जिक्र करके ते जनाब ने इस मजमून दे के फरमाया कि बिल्किस खुद भी नहीं इस मजमून दी तेनों समझ खुद आ जावेगी और तू इस गल नू पहचान जावेगी और तेनों इस गल दे उत्ते यकीन आ जाएगा कि मैं तेनों जिहड़ी दावत ईमान दी देना पिया खुदा दी रजा दे वास्ते देना पिया और अल्लाह दे हुक्म दे नाल देना पिया वा कदों समझ आवेगी। चू चश्मे जानत बार शवद बिनूर अल्लाह ताला के बेगर्दीस्त के जदों तेरे रूह दी अख तेरे दिल दी अख अल्लाह दे नूर दे नाल खुल जावेगी ते फिर तेनों इस चीज़ दी समझ आवेगी कि सुलेमान अलैह सलाम दी दावत बेगरज सी किसे तमे ते लालच ते मुबतला मबनी नहीं सी। ए मौलाना रूम ने उनवान दस्या और कुरान पाक इरसाले रुसल दा पूरा मजमून कुरान पाक तुसी पढ़ के वेखो हर जगह ते अंबिया अलैहिम सलाम दी दावत जिहड़ी अपनी अपनी उमतां नूं है उस दे विच इक सवा खुदा दी रजा दी पाक तो होर उस दे विच कोई गरज नहीं हुंदी सिर्फ खुदा दी जात पाक दी। और इरसाले रुसल है भी इसे वास्ते कि अल्लाह दी जात पाक दी मखलूक नूं खुदा दी जात पाक दे नाल वासिल करन वास्ते खुदा दी पहचान करान वास्ते खुदा दी जात पाक दे नाल इंसान दे ताल्लुक नूं जुड़न दे वास्ते जिहड़ा पक्का ते सिद्धा वास्ता है और रिसालत दा ही वास्ता है। और इसे वास्ते सैयदना आदम अलैहि सलाम दी तखलीक फरमाई गई है। तो मौलाना रूम फरमा दे ने कि बिल्किस तैनू खुद समझ आ जावेगी। सैयदना सुलेमान अलैहि सलाम ने फरमाया पर उदों समझ आवेगी जदों तेरे रूह की अख अल्लाह दे नूर दे नाल रोशन हो गई तो फिर तू पहचानेगी कि सुलेमान अलैहि सलाम बेगरज सा किसे गरज दी ते मबनी ये चीज़ दावत नहीं सी। चलो जी खबरदार आ जा क्योंकि मैं दावत देन वाला रसूल हाँ बुलान वाला रसूल हाँ। चूँ अजल शाहवत कुशम न शाहवती जिमें मौत इंसान दे उत्ते आवे ते ख्वाहिशां नूं ख़त्म कर देंदी है तो मैं भी ख्वाहिशात नूं ख़त्म करन वाला हाँ ख्वाहिश वाला नहीं ना मैं ख्वाहिश दा पाबंद हाँ जी।
फरमाते ने कि ख्वाहिशात दे उत्ते और ख्वाहिश दे उत्ते मैं हुक्मरान हाँ और मैं उस दे उत्ते गालिब हाँ, किसे ख्वाहिश दा और किसे बुत दा मैं पाबंद नहीं हैगा। कि कोई चीज़ मेरे उत्ते असर अंदाज होवे कि जेड़ा अल्लाह दी जात पाक दे राह दे विच हायल होवे और उस चीज़ दी तरफ मैं मायल होवां, जनाब ने फरमाया कि मैं ख्वाहिशात दे उत्ते हुक्मरान हाँ, कोई ख्वाहिश दा मैं पाबंद नहीं। भी कोई इस दे उत्ते मौलाना रूम ने इसका हवाला पेश किया है जी, सारियां नूं इस गल दी समझ आ जाएगी। जनाब फरमा देने के बुत शिकन बू दस्त असले असले मा, सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि साढ़े जेडे असल है वह बुत शिकन सन, वो बुतां नूं तोड़न वाले सन। वो कौन सन जेडे बुतां नूं तोड़न वाले सन? जनाब ने फरमाया चूं खलीले हक व जुमला अंबिया, सैयदना खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम और जुमला अंबिया अलैहिस्सलाम जेड़े ने वो बुत शिकन सन, बुतां नूं पूजन वाले। तो जिस वक्त साड़ी असल बुत शिकन है और बुतां नूं पूजन वाली नहीं, तो मैं भी उसे लड़ी दा एक मोती हाँ, मैं बुतां नूं किवें पूज सकना? मैनू तेरे ईमान लियाने सवा खुदा दी जात पाक दी रजा तो किस शायद दी गरज है कि मैं तेनू दावत ईमान दी देना वा पिया, अल्लाह दे हुक्म नाल देना वा पिया, तेरे मरतबे दे नाल, तेरे मुल्क दे नाल, तेरी शक्लो सूरत दे नाल मैनू कोई गरज नहीं। लेकिन ये तेनू उस वक्त समझ आएगी जिस वक्त तेरे रूह की अख अल्लाह दे नूर दे नाल मुनव्वर हो गई, तां यानी कि ईमान मेरे तौहीद और रिसालत ते जिस वक्त ईमान ले आवेगी ते फिर तेनू इस चीज़ की समझ आएगी कि सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम हर गरज ते ख्वाहिश दे कोलों पाक सन तेरे ईमान की सूरत दे विच। जी जी सब तो वड्डा इंसान दे वास्ते इस जहान दे अंदर जिहड़ी चीज़ सब तो ज़्यादा बंदा प्यारी समझदा है ना, वो आपदी जान नूं प्यारा समझदा, फिर अपनी औलाद नूं प्यारा समझदा। तो सैयदना खलील अलैहिस्सलाम ने चिखा दे उत्ते खलो के भी अल्लाह दी जात पाक दे कोलों अपने वजूद वास्ते कोई अर्ज नहीं की, बल्कि फरमाया कि मेरी जिहड़ी हाजत है मेरा मालक उसनों वेखन वाला है। तो फरिश्ते जबरील अलैहिस्सलाम दी भी गल नूं कबूल फरमाया, हाजत तो हर वक्त है, जरूरत तो है, मालिका फला, लेकिन तेरे नाल कोई काम नहीं। तो फिर मालिक करीम ने फरमाया या नारुकूनी बरदम व सलामन अला इब्राहिम, तो जान तो वजूद तो वध होर कोई चीज़ इंसान की मजबूरी नहीं इस जहान दे विच आंदा कि मैंने तो फलाना जान नालों में प्यारा है। वो लफ्ज़ तो आखदा है लेकिन प्यारा उन्हों अपनी जान ही होंदी है, समा उस इंसान तो कि जिसके दिल के अंदर ईमान का नूर रोशन हो जाए, फिर उस दे वास्ते ईमान प्यारा होंदा है ते जान प्यारी। और फिर इंसान दे वास्ते सब तो वड्डी ख्वाहिश औलाद हुंदी है, और औलाद जड़ी है उस दे वास्ते इंसान हर तकलीफ नूं बर्दाश्त करता है, और वो अपनी
आलमी असबाब दे विच उसनू अपनी जिंदगी दा एक सहारा समझदा है। तो सैयदना खलीलुल्लाह अलैहि सलाम ने अल्लाह दी जात पाक दे अमर दे नाल जिहड़ा कि ख्वाब दे विच आप नू हुक्म दिता गया, आरिफ़ रूह फरमांदे ने कि नबी दी जिहड़ी ख्वाब हुंदी है, जिहड़ी नींदर हुंदी है, वह बेमिसल हुंदी है। उसकी नींदर रंगा भी होर किसी की नींदर नहीं हुंदी। तो नबी दी जिहड़ी नींदर हुंदी है वह भी बेमिसल हुंदी है। तो सैयदना आदम सैयदना इस्माइल इब्राहिम अलैहिस्सलाम नू सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम दी कुरबानी दा हुक्म ख्वाब दे विच दस्या गया, नींदर दे विच दस्या गया। तो आपने सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम नू जिस वक्त तो हुक्म सुनाया तो उन्हें आगो अर्ज की, या बाते फल मातो मारो सताजिदूनी इंशाअल्लाह मिना साबिरीन। तो सैयदना खलील अलैहिस्सलाम ने यह हुक्म सुना के साबित कर दिता कि मेरे दिल के अंदर अल्लाह की जात पाक दे हुक्म दा जिहड़ा है वह नूर मौजूद है, बेटे की मुहब्बत कोई नहीं, फिर मैं ज़िबा करना चाहना। और सैयदना सुलेमान सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो तुहानू हुक्म दिता गया तुसी उस हुक्म नू पूरा करो, तुसी मैनू सबर करन वालियां च पाओगे। इकबाल इस वास्ते फरमांदे ने ये फैजाने नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फरजंदी। फरमांदे ने कि नबी दा जिहड़ा इलम हुंदा है ये किसे मुअल्लिम दा मोहताज नहीं, जहान दे जिवें आलमे कसरत दे विच असी पढ़ने पढ़ाने हाँ, ये फैजाने नज़र हुंदा है अल्लाह दी ज़ात पाक खुद मुअल्लिम है अंबिया अलैहिस्सलाम दी ज़ात। तो फरमांदे ने ये फैजाने नज़र था या कि मकतब की करामत थी कि सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम दा जिहड़ा जवाब है सैयदना खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम नू ये किसी स्कूल चों ना पढ़िया सी भी तुसी अगो अर्ज करना कि जो तुहानू बाप हुक्म दिता गया है वह तुसी उहनू पूरा करो, मैनू सबर करन वालियां चों फरमाओगे। फरमा देने नहीं ये मकतब दा सबक नहीं आगा, ये फैजाने नज़र है। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम दी नज़र दा एक कमाल है अल्लाह दी ज़ात पाक दा, वो तालीम जिहड़ी अंबिया अलैहिस्सलाम ये फैजाने नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फरजंदी। फरमांदे ने बाप और बेटे दा एक ताल्लुक है, अंबिया अलैहिस्सलाम दे विच भी सिलसिला कायम है। अगर तू इस मजमून नू समझना चाहना है कि बाप और बेटे दा ताल्लुक की है तो फरमांदे ने कि फैजाने नज़र तो बगैर इसकी समझ, तो किसने आख्या सी सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम नू कि तुसी अपने बाप नू अर्ज करो कि तुसी मैनू जो हुक्म दिता गया पूरा करो तो मैं सबर करन वालियां विचों पाओगे, मैनू किंदे च पाओगे। ऐ देखो अल्लाह दी ज़ात पाक ने इरशाद फरमाया उस बिल्लियों इन्नमा अमवालकुम व औलादकुम फितना, कि तुहाडा माल और तुहाडी औलाद बहुत बड़ी आजमाइश, बहुत बड़ी। हज़ार मरतबा इंसान सोचता है कि जेडे पैसे मैं कमाए ने तो मैं इनका मालिक हाँ, मैं इनू कितने खर्च करना है, तो फिर वो संभाल संभाल के ते जोड़ जोड़ के ते बड़े वक्त दे नाल उसनू ते नाल फिर फखर दे नाल भी आखदा है को एवें तो नहीं दौलत कट्ठियां होंदियां, इन दे वास्ते जगराते कटने पैंदे। अल्लाह पाक ने फरमाया कि ये जरा तू जगराता कटना पिया है तो जेड़ा कुछ तेरे कोल है तो उन्हों अपना तू मलकियत समझना है और अपनी कोशिश का नतीजा समझना है। इस चीज़ ने तेरा मुँह मेरे अलों मोड़ लिया है, जिस वक्त मुँह मुड़िया तो फिर हूँ आजमाइश बन गई। की बन गई है? आजमाइश बन गई है। फरमाया कि थोड़ा माल तो थोड़ी औलाद थोड़े वास्ते आजमाइश है। बाप आखदा है कि मैं तो सारी जिंदगी नेकी दे च गुजारी सी लेकिन इस बच्चे की वजह तो मैं परेशान हो गया वहाँ कि जिहड़ी गल नहीं सी करनी वह भी करना वा पिया, जिहड़ी नहीं सी करनी वह भी
करना वा पिया तो अजमायश मालिक ने फरमाया कि मेरिया नेमतां अता कीतियां हुईयां जिस वक्त तू इन्हां दी तरफ मैलान अपना दिल दा करेगा तो तेरे वास्ते अजमायश बन जाए तो जे तेरे दिल दा मूँह मेरी जात ले रहा तो फिर अजमायश ते कोलों तू बचा रहेगा क्योंकि तेरा मूँह जिस वक्त हर वेले दिल दा मेरी जात ले रहेगा तो तेरे दिल नूं ए तेरा मुतमन्ना तेरे दिल दा मकसूद मेरी जात होगी फिर कोई चीज़ उसके दरमियान हैल नहीं हो सकती। मौलाना रूह फरमाते ने कि अंबिया अलैहिस्सलाम जिहड़े बुत शिकन हुंदे ने बुतां नूं पूजन वाले ख्वाहिशात नफसानी की कोई बुत भी उन्होंने सामने हैल हर बुत नूं तोड़न वाले ने। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का वाले दिन खाना काबा शरीफ दे विच जिस वक्त दाखिल होए हजूर दी दस्ते मुबारक दे विच एक छड़ी मुबारक सी तो जिस बुत दी तरफ आप इशारा अगे नूं करदे सन तो मूँह परने डिग पैंदा सी जिस वक्त पिछे करते सन तो फिर वह पिछा डिग और नाल हजूर पढ़दे सन कुल जाल हको वजाह कुल बातिल इन्नल बातिल काना जहूका जिस वक्त हक आ गया बातल तो फिर बातल की है नस गया बातल है ही नसन वाला बातल। तो रूमी फरमाते ने कि अंबिया अलैहिस्सलाम इस कायनात के अंदर तमाम बुतां नूं तोड़न दा वल दसन वास्ते आए ने कि बुतां नूं पूजना नहीं अग नूं नहीं पूजना सूरज नूं नहीं पूजना चन्न नूं नहीं पूजना सितारिया नूं नहीं पूजना मिट्टी दियां मूर्तां नूं नहीं पूजना शकल सूरत नूं नहीं पूजना मालो दौलत दे बुत नूं नहीं पूजना अल्लाह दी जात पाक ते राह जिहड़ी शायल हायल हो जावे सारी बुत बने। फरमांदे मैं यकफुर बिताऊत व यूमिन बिल्लाह फकद समसा का बिल उरवत उसका लन फिसा माला कि जेरा अल्लाह दी जात पाक दे नाल ईमान लिया और तागूत दा उसने इनकार किया शैतान दा उसने इनकार किया और अल्लाह दे नाल ईमान लिया फकद इस्तमसा का बिल उरवत उसका लन फिसामा रहा उसने एक इस तरह के रस्से नूं फाड़ लिया जिहड़ा टुटन वाला नहीं है कभी भी टुटन वाला नहीं है। फरमाया गया शैतान या मरुकुम बिल हाँ जी शैतान तेनों किस का हुक्म देता है हाँ याद कुमल फकरा तैनू किसते कोलों डरांदा है भुख दे कोलों डरांदा किसते कोलों डरांदा कि अगर अल्लाह दी जात पाक दे राह दे विच टुरियो ते की होवेगा भुखा मर जावेगा हर शायद च कमी आ जाएगी। अल्लाह पाक फरमादा नहीं कमी नहीं आवेगी अगर एक दाना खर्च करेंगे तो सौ दाने तो बधा देवा। फरमाया शैतान याद कुमल फकरा कि शैतान डरांदा है तुहानू तंग दस्ती दे कोलों व या मुरकुम बिल फाशाए और हुक्म देता तुहानू बेहयाई दा वल्लाहु यादुकुम मगफिरत मिनहु फदला और अल्लाह ताला वादा फरमांदा तुहाडे नाल अपनी बख्शिश दा और अपने फजलो करम दा वल्लाहु वासिउन अलीम और अल्लाह ताला बड़ा वुसत वाला तो सब कुछ जानन वाला है सब कुछ। ये जिहड़ा हुक्म आपां नूं इह आंदा पिया है किसदी जुबान विचों आंदा पिया है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जबाने पाक दे विचों इह खुदा दा हुक्म सानूं सुनाया गया हुक्म अल्लाह दा सुनाया किसने अल्लाह पाक ने फरमाया शैतान यादुकुम अलफकरा तुहानूं भुख दे कोलों डरांदा व यामुरुकुम बिलफाशाए और बेहयाई दा हुक्म देंदा है वल्लाहु यादुकुम मगफिरत मिनहु फदला और अल्लाह दी जात पाक वादा फरमाना है तुहाडे नाल अपनी बख्शिश दा और अपने फजलो करम दा वल्लाहु वासिउन अलीम अल्लाह दी जात पाक बड़ा वुसत वाला सब कुछ जानन वाला है। फरमाया जी तो फरमाया कि बुत शिकन बू दस्त असलो असलेमा कि साड़ी असल जड़ी है वह बुत शिकन है यानी अंबिया अलैहिस्सलाम दी पाक जड़ी लड़ी है सारी ही बुत शिकन है ये बंदियां नूं दुनिया दे आज़ाद करन वास्ते आए ने किस वास्ते आए ने सब कैदां दे कोलों आज़ाद करन वास्ते आए ने ख्वाहिशात नफसानी होवे और उस दे अंदर चाहे अपना आप वजूद होवे अपनी औलाद होवे मालो दौलत होवे दालोकात हों जो कुछ भी होवे
ਇਹ ਸਭ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਅੰਬੀਆ ਨੇ ਮੁਸਲਾਮ ਇਹ ਵੱਲ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਨੇ, ਇਲਮ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਨੇ, ਉਹ ਨੂਰ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਤਮਾਮ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਣ ਵਾਲੀ। ਜੀ ਕੁਲ ਇਨਕਾ ਨਾ ਪਾਓ ਕੌਮ ਜੀ ਗਰ ਤਰਾਇਮ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅਗਰ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਰਸਤੇ ਤੋਂ ਬੁੱਤ ਖਾਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂ ਤਾਂ ਇਬਾਦਤ ਖਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੁੱਤ ਮੈਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰੇ। ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ? ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸ ਵਕਤ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ 360 ਬੁੱਤ ਅਤੇ 360 ਬੁੱਤਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਉਸੇ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਨੂੰ ਪਾਕ ਕੀਤਾ। ਕਿਸ ਨੇ ਕੀਤਾ? ਦਸਤੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਜੋ ਸਮਝੋ ਕਿ ਜਿਸ ਬੁੱਤ ਖਾਨੇ ਜਿਸ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਦੀ ਤਰਫ ਅਸੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਸ ਦਾ ਤਾਯੁਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਬਲਾ ਵੀ ਆਹ ਖਾਨਾ ਕਾਬਾ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ 360 ਬੁੱਤ ਅਤੇ ਉਸ 360 ਬੁੱਤ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ? ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਸਤੇ ਮੁਬਾਰਕ ਨਾਲ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਹੋਇਆ। ਯਾਨੀ ਖਾਨਾ ਕਾਬਾ ਉਦੋਂ ਬਣਿਆ ਜਦੋਂ ਬੁੱਤਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਹੈ ਤਾਂ ਖਾਨਾ ਕਾਬਾ ਸੀ ਪਰ ਬੁੱਤ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪਣੇ ਛੜੀ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ਼ਾਰਾ ਅੱਗੇ ਫਰਮਾਨ ਅਤੇ ਬੁੱਤ ਅੱਗੇ ਟੁੱਟ ਟੁੱਟ ਅਤੇ ਜੇ ਪਿੱਛੇ ਫਰਮਾਨ ਅਤੇ ਪਿੱਛੇ ਔਰ ਨਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਇਹ ਕੁਰਾਨੇ ਪਾਕ ਦੀ ਆਇਤ ਕਰੀਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਬਕੁਲ ਜਾਲ ਹੱਕੋ ਵਜ਼ਾਹ ਕਲ ਬਾਤਿਲ ਇੰਨਲ ਬਾਤਿਲ ਕਾਨਾ ਸਹੂਕਾ। ਆਪਨੇ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਆ ਗਿਆ ਹੱਕ ਅਤੇ ਮਿਟ ਗਿਆ ਬਾਤਲ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਆਇਆ ਕਿਸ ਸੂਰਤ 'ਚ ਆਇਆ ਹੈ? ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਪਾਕ ਸੂਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੱਕ ਆਇਆ ਹੈ। ਜਿਹਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਕ ਮੰਨ ਲਿਆ ਉਹੀਓ ਹੀ ਸਾਦਿਕ ਹੋ ਗਏ ਅਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਉਹੀਓ ਹੀ ਕਾਫਿਰ ਹੋ ਗਏ। ਤੋ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਨਲ ਬਾਤਿਲ ਕਾਨਾ ਜ਼ਹੂਕਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਬਾਤਲ ਹੈ ਹੀ ਮਿਟਣ ਵਾਲਾ, ਬਾਤਲ ਹੈ ਹੀ ਮਿਟਣ ਵਾਲਾ। ਰੂਮੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਗਰ ਬੁੱਤ ਖਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਖੇ ਨਬੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਕੌਣ ਆ ਗਿਆ। ਮੋਟਾ ਮਾਣਾ ਕਰੋ, ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕੌਣ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਇੰਨੇ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਬੁੱਤਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਾਡੀ ਸ਼ਕਲੋ ਸੂਰਤ ਹਰ ਸ਼ਬ। ਤੋ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਦਾ ਬੁੱਤ ਹੈ ਉਸੇ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾ ਯੁਜ਼ੱਕੀ ਹਿਮ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਪਾਕ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਤਜ਼ਕੀਆ ਦਿਲ ਦੀ ਸਿਫਤ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਤਹਾਰਤ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਸਮ ਦਾ ਪਾਕ ਹੋਣਾ ਪਾਣੀ ਅਤੇ ਗੁਸਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਅਤੇ ਦਿਲ ਦਾ ਤਜ਼ਕੀਆ ਅਤੇ ਦਿਲ ਦਾ ਪਾਕ ਹੋਣਾ ਕਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ? ਉਹ ਈਮਾਨ ਦਿਲ ਦੇ ਕੁਫਰ ਅਤੇ ਦਿਲ ਦੇ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਪਾਕ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਦਿਲ ਦਾ ਗੁਸਲ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੁਫਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸ਼ਿਰਕ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਉਸ ਦੇ 'ਚ ਨਿਫਾਕ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਈਮਾਨ। ਤੋ ਈਮਾਨ ਗੁਸਲ ਹੈ ਕਿਸ ਦਾ? ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਦਿਲ। ਔਰ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕੀਆ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਨੇ। ਜਿਸ ਵਕਤ ਦਿਲ ਪਾਕ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹਰ ਕੋਈ ਧੋ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਪਾਕ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਪਾਕ ਉਸ ਵਕਤ ਹੁੰਦਾ ਜਿਸ ਵਕਤ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਨੁਕਸਾਨੀ ਮੁੱਕਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੰਦਗੀ ਖਤਮ ਹੋਵੇ ਕਿ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਉਸ ਨੂੰ ਖਿੱਚਦੀ ਪਈ ਹੈ ਖਾਹਿਸ਼ ਅਤੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਫਰਮਾਨ ਵਾਲੇ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਉੱਧਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਜੋ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਉਸ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਮੇਰਾ ਕੁਛ ਰਹਿ ਜਾਏ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕੁਛ ਨਾ। ਸਮਝਾਈ ਜੇ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਜੀ। ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਨਾਬ ਫਰਮਾ ਦੇ ਨੇ ਆਮਦੋ
बुतखाना آمد و بت خانہ در بت خانہ آمد و بوجال در بت خانہ رفت. فرماندے نے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی بت خانے دے وچ گئے, خانہ کعبہ وچ گئے, تے ابو جال بھی اتھے جاندا سی, پر فرق بڑا ہے. ابو جال پوجن واسطے جاندا سی, حضور انہوں پاک کرن واسطے گئے. اور بت جاندے نے کہ جن دا اشارہ ساڈے لے ہویا سی ایہو ہی کرنا. بت ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਏ, ਸਿਰ ਪਰਨੇ ਅੱਗੇ ਮੂੰਹ ਐਂ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਅੱਗੇ ਪਏ, ਜੇ ਪਿੱਛੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਚੋਟੀ ਪਰਨੇ. ਇਸ਼ਾਰੇ ਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਕੌਣ? ਸਮਝਦਾ ਬਹੁਤ ਸਮਝ, ਅਤੇ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਪਿਆ ਬੰਦਾ. ਅਤੇ ਅਸ਼ਰਫ ਵੀ ਆਏ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਉਹ ਤੌਕੀਰ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ. ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਬੇਸਮਝੀ ਹੋ ਗਈ? ਕਿ ਅੰਬੀਆ ਅਲੈਹਿਮ ਸਲਾਮ ਦੇ ਵਜੂਦ ਪਾਕ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਅਤੇ ਅੰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਾ ਪਹਿਚਾਣ ਸਕਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਨੂਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਨੱਵਰ ਹੋ ਕੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਨੇ. ਇਹ ਖਾਸ਼ਾਤ ਨਫਸਾਨੀ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ, ਇਹ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦਾ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦਾ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਹੈ. ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਵੇਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਖਾਸ਼ਾਤ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ. ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਰਾਹ ਹੈ, ਸਰਾਤ ਮੁਸਤਕੀਮ ਹੈ, ਕਿ ਜਿਸ ਵਕਤ ਜਿਸ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਖਲੋਵੇਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਤ ਲੈ ਵੇਖਿਆ ਕਰ, ਆਬਦ ਹੈ ਅਤੇ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦਾ ਵੇਖ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਇਬਾਦਤ ਫਰਮਾ ਦੇ ਸਨ, ਤਾਜਰ ਹੈ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਤਜਾਰਤ ਅੱਲੇ ਵੇਖ, ਅਗਰ ਅਮੂਰੇ ਖਾਨਾਦਾਰੀ ਹੈਨ ਤਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਅਮੂਰੇ ਖਾਨਾਦਾਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖ, ਅਗਰ ਜੰਗ ਹੈ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਦੀ ਤਰਫ, ਤੇਰੀ ਅਖਲਾਕ ਦੀ ਤਰਫ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ. ਸਮਝਦੇ ਪੈ ਜੇ ਨਾ, ਹਰ ਲਹਜ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਲਕਤ ਕਾਨਾ ਫਿਰ, ਅਤੇ ਹਰ ਵਕਤ ਕੀ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਕਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਰਵੇ? ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦਾ ਪਿਆਰ ਜਿਸਲੇ ਵਾਬਸਤਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਜਹਾਨ ਹੈ ਇਹ ਬੁੱਤਖਾਨਾ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਖਾਸ਼ਾਤ ਨਫਸਾਨੀ ਦਾ ਇੱਕ ਜਾਲ ਵਿਛਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਸਮਝ ਲੈ. ਤੋ ਇਸ ਜਾਲ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬਚਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਬਸਤਾ ਹੋਣਾ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਤੋ ਫਿਰ ਤੂੰ ਇਸ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾ ਜਾਏਗਾ. ਮੇਰੇ ਮਾਲਿਕ ਕਰੀਮ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਸ ਬਿਲਾ ਜ਼ਾਬਤਾ ਹਯਾਤ ਦੱਸਿਆ, ਲਕਦ ਕਾਨਾ ਲਕੁਮ ਫੀ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਉਸਵਾਤੁਨ ਹਸਨਤੁਨ ਲਿਮਨ ਕਾਨਾ ਯਰਜੁੱਲਾਹ ਵਲ ਯੌਮਲ ਆਖਿਰ ਵਜ਼ਕਰ ਅੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾ. ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਨੁਮਾਈ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਬਿਹਤਰੀਨ ਨਮੂਨਾ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਨਮੂਨਾ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ. ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ? ਕਿ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਦੇ ਮਿਲਣ ਅਤੇ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਉਮੀਦ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਮੁਲਾਕਾਤ ਵੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਮਾਲਕੇ ਹਕੀਕੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਔਰ ਆਖਰਤ ਵੀ ਆਉਣੀ ਹੈ, ਕਿਆਮਤ ਵੀ ਆਉਣਾ ਹੈ, ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਹ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ. ਤਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਮੁਲਾਕਾਤ ਵੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਆਮਤ ਵੀ ਆਉਣੀ ਹੈ. ਵਜ਼ਾਕਰ ਅੱਲਾਹ ਕਸੀਰਾ, ਔਰ ਕਸਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨਾ, ਕਸਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਯਾਦ. ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀ ਸਿਆਹੀ ਨੂੰ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦਾ. ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਜ਼ਕੁਰ ਇਸਮਾ ਰੱਬੇ ਕਵਾ ਤਬੱਤਲ ਲੈ ਤਬਦੀਲਾ, ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯਾਦ ਕਰ ਕਿ ਹਰ ਸ਼ੈ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਵੇ. ਵਜ਼ਕੁਰ ਇਸਮਾ ਰੱਬੇ ਕਵਾ ਤਬੱਤਲ ਲੈ ਤਬਦੀਲਾ, ਹਰ ਸ਼ੈ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ ਕੀ ਹੋ ਜਾਵੇਗੀ? ਵਜ਼ਕੁਰ ਇਸਮਾ ਰੱਬੇ ਕਵਾ ਤਬੱਤਲ, ਜਾਂ ਉਸੇ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਰਹਿ ਜਾ. ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਭ ਕੋ ਹਮ ਭੁੱਲ ਗਏ ਜੋਸ਼ ਜਨੂਮ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਸੀ ਐਸੀ ਜੋ ਬੁਲਾਈ ਨਾ, ਇੱਕ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਸੀ ਐਸੀ ਜੋ ਬੁਲਾਈ ਨਾ. ਸਭ ਕੋ ਹਮ ਭੁੱਲ ਗਏ ਜੋਸ਼ ਜਨੂਮ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਸੀ ਐਸੀ ਜੋ ਬੁਲਾਈ. ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਹਰ ਕੋਈ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਵੇਗਾ,
अल्लाह पाक ने फरमाया तेनू सारिया छड़ जाना है, सवा मेरी जात तो मेरे महबूब तो तेनू छड़ना किसी ने। इत्थे छड़न दा वल सिख ते मेरे रखण दा भी वल सिख। जिसले ये तेनू इत्थे आलमे कसरत इस चीज़ का वल आ गया ना कि मैं सिर्फ इक्के जात दे नाल रखनी है, उसके महबूब नाल रखनी है, क्यामत का सफ़र भी आसान हो जाएगा, क्यामत का सफ़र भी आसान हो जाएगा। फिर तेनू आपे उम्मीद लगेगी कि क्यामत भी आवे ते आखरत भी आवे, क्यामत का मैदान भी आवे ते अल्लाह दी लिका का मैदान भी होवेगा। उइयो क्यामत ही खुदा दी लिका दा। तो फरमाते सब को हम भूल गए जोश जुनून में, लेकिन एक तेरी याद थी ऐसी जो भुलाई ना गई। वो हुण भी जाकर हैं, कब्र च भी जाकर है, मैदान क्यामत दे विच भी जाकर है, और जन्नत जिस उत्थे भी जाकर है, क्योंकि उन्हां दे दिल दी ये गिज़ा बन चुका है। इस तो बगैर वो रूह, जिवें रूह तो बगैर जिसम कोई नहीं ना, ते पानी तो बगैर मच्छी नहीं जी सकती, इस तरह अल्लाह दी जात पाक दी मुहब्बत वाला इंसान जिक्र तो बगैर नहीं रह सकता। ते जे ये ख्याल ही आवे भी ये जिक्र दा अल्लाह दी जात पाक दा जिक्र इत्थे करना है तो इत्थे नहीं करना, इत्थे करना है तो इत्थे नहीं करना, इत्थे ते मनफी हर वक्त ही मनफी ख्याल भी, जे किसे फातह खाने ते बैठे तो उत्थे गप्पां ने की ने, उत्थे दुनिया दियां गल्लां गिले शिकवे खरे की दा की कुछ हुंदा। जिथे ना भी याद करना होवे बजाय इसते कि बंदा इबरत हासिल करे भी असीं किस जगह ते किस ते वारों किवें करके बैठे हाँ, उत्थे हर काम करना जायज़ है। अल्लाह दी जात पाक दा नाम लेना ने जी ये तो नहीं सही है। ना दुआ मंगो, ना जिक्र करो, ना दरूद शरीफ पढ़ो, कुछ ना करो। तुसी खुद सोचो कि अकल इनू तस्लीम कर दी कि एक बंदा एक ऐसी तकलीफ है कि अजीज़ो अकारिब किस दा जनाजा जांदा पिया, बंदे पीछे गल्लां करदे जांदे हुंदे ने। जे कोई बंदा उन्होंने आखे कि कलमा शरीफ पढ़ो तो जबान मूँह तेरी जबान ही लफज़ नहीं निकलते, फिर उस उत्ते ये फतवा भी ये तो नजायज़ पै करते ने। फिर होर सोने तो सुहागा उन्होंने हो गया, वह तो पहले ही नहीं अल्लाह पाक का ना लैन वास्ते तैयार है गए। और इस तो वड्डी इबरत की जगह होर केड़ी है जिहड़ी करनी है, गली कूचे दे विच राहां दे विच टुरद्या फिरद्या बहिंद्या उठद्या जिस ते दिल का वजीफा जबान का हाल जिक्र खुदाबंदी होवे, अल्लाह दी जात पाक दा पाक ना उंदी जबान दे उत्ते जारी होवे, उन्हों खुदा दा शुक्र करना चाहिदा है। वज़ाकर अल्लाह कसीरा अल्लाह पाक ने फरमाया, अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया ना उज़ु बिल्लाह शद अल्लज़ीना यज़कुरून अल्लाह क़ियामं व क़ऊदं व अला जुनूबिहिम, कि वो अल्लाह दी जात पाक दे अकलमंद जिहड़े याद करदे ने अल्लाह नूं खड़ियां बैठियां लेटिया खलोते हुण तां बैठे हुण तां लेटे हुण तां, ये तीन तालतां आ गई ना। जिस वेले खलोता बंदा तो टुरदा भी तो है ना कि खड़ा ही रहिंदा है खड़ा ही रहिंदा। तो हर वक्त मतलब एक ऐसी गल कि जिंदी कोई समझ ही नहीं आ सकती है। अल्लाह दी जात पाक दा इसमें पाक इंसान दे रूह दी गिज़ा है, दिल दी तहारत है, दिल नूं पाक हुंदा इंसान दा जिहड़ा उंदे उत्ते मजमून ते भी गौर करता है कि हर माबूद दी हर मस्जूद दी मैं नफी करना, खुदा दी जात पाक दा इस बात करना उस दी जात दा, समझते भाई। तो वो जिहड़ा उसदे ज़हन दे विच लफ़ज़ उसदी ज़बान दे उत्ते जारी ने, दिल दे च उसदा माना जारी है, उसकी जिंदगी पाकीज़ा ते तहारत वाली क्यों ना होवेगी। अल्लाह दी जात पाक उसनों इस जिक्र दा इनाम ओ इकराम के सूरत देगा, अपनी मुहब्बत दी सूरत देगा। जिवें मालिक ने फरमाया कि सजदा करते करीब हो जा, सजदा करते करीब हो जा। रूमी ये मसला जिक्र करके जनाब फरमा देने कि अंबिया अलैहिस्सलाम बुत शिकन होंदे ने, बुतां नूं पूजन वाले नहीं होंदे, कि बुत खाने दे अंदर अगर कोई नबी जावे तो बुतों नूं पहचानदे ने, और काफिर जावे तो बुतां नूं पूजदा है, नबी जावे तो बुतां दे कोल उस नूं पाक फरमांदा। ये जिक्र करके फरमा देने कि आ जिहड़ा जहान है ना, तेरी नज़र जांदी है
अंबिया अलैहिस्सलाम दे पाक वजूद दे उत्ते जिसम दे उत्ते कि ये भी साडे तरह इंसान ही है ना, समझ गया जी गल। इस मजमून ने बयान फरमान लगे जनाब फरमा दे ने जेड़ा आलमे कसरत है नू अल्लाह दी जात पाक ने हुसन अता फरमाया है, इसकी हर चीज़ नू अल्लाह दी जात पाक ने एक जबाइश ते जीनत दिती है। तो यकीनी तौर पर जिस वक्त की जीनत वालिया चीज़ा इंसान वेखदा है तो उधर मायल हो जाता है खाश की सूरत दे, जिस वक्त उधर मैलान वधे तो अपने काम दे कोलो गाफिल हो जाता जिस वास्ते करन आया। तो फरमाते ने कि अंबिया अलैहिस्सलाम दे वास्ते भी आलमे कसरत एक घर की तरह है, तो तेरे वास्ते भी एक पर घर च रहन दा फर्क बड़ा आया। तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि बेहतरीन तेरे वास्ते जिंदगी दे गुजारन दे वास्ते नमूना हजूर दी जात है, हजूर दी तेरी नज़र हजूर दी जात ते रवेगी ते नमूना तेन याद रवेगा ना, तो जे नज़र नू फेर लवेगा तो फिर रवेगी नहीं ना रवेगी। हाँ जी जनाब फरमा दे ई जहाना शाह वेस्ट बुतखाना शाहवतो बुतखाना है। फरमाते ने कि ख्वाहिशात की दुनिया एक बुतखाना है, एक बुत आखते ने महबूब नू जेड़ा बड़ा प्यारा होवे ना तो उसनू महबूब नू भी बुत आखते कि है उसनू भी बुत। तो फरमाते ने ही जहाने शाहवतो बुतखाना है, ये ख्वाहिशात की दुनिया एक बुतखाना है, अंबिया ओ काफरां रा लाना है। इस फरमाते ने नबी भी इत्थे जिंदगी बसर फरमाते ने, काफर भी इसे घर च रहिंदे हैं जी। लैक शावत लैक शावत बंदा है पाका बवाद। जनाब फरमाते ने अल्लाह की जात पाक दे जाकर जेड़े ने मालिक करीम नू जेड़े पूजन वाले ने अल्लाह की जात पाक दे जिन्हां दे दिलां दे उत्ते करम नवाजी ते रहमत हुंदी है। फरमाते ने लैक शावत बंदा है पाका बवाद, लेकिन पाक लोगों की जेड़ी खाश उन्हां दी गुलाम हुंदी है, उन्हां दी उन्हां ते गालिब नहीं आती, उन्हां ते मगलूब हुंदी है, उन्हां ते मगलूब हुंदी है। जरना सोदत जा के नकदे काम बात मिसाल देंदे ने जनाह फरमा दे कि ये जिहड़ी ख्वाहिशात की अग बड़ी डाढ़ी अग हुंदी है, डाढ़ी अग हुंदी है ख्वाहिशात, जिहड़ी ख्वाहिश भी इंसान दे उत्ते हावी हो जावे उसनू हर शय भुला देंदी, हर शय उसनू। जिस वक्त कोई इंसान किसी गलती करता है उसके फसता है तो उसनों बंदा को पुछता है तो आंदा यार मैनू खाश दी अग ने साड़ सट्टिया तो मेरे को बाहर नहीं निकलिया, क्या बाहर नुकसान करन तो बाद फिर वो ये लफज आखता है। फरमाते ने कि जो सोना है कान दा ते खालस है
ਉਹਨੂੰ ਕਿ ਅੱਗ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਵੇਖੋ, ਉਹ ਕਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਹੋਰ ਚਮਕਦਾ ਹੈ? ਸਮਝ ਆਈ ਗੱਲ? ਸਮਝ ਚ ਆ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅੱਗ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕਾਣ ਦੇ ਸੋਨੇ ਨੂੰ ਇਹ ਅੱਗ ਨਹੀਂ ਸਾੜਦੀ। ਇਹ ਅੱਗ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਖਾਸ਼ਾਤ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਾਕਰ ਅਤੇ ਰਹਿਮਤ ਵਾਲੇ ਨੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਖਾਸ਼ ਦੀ ਅੱਗ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਤਰਫ ਰੁਝਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਸ਼ੌਕ, ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਸ਼ੌਕ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਤਰਫ ਰੁਝਾਨ, ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਹਰ ਸ਼ੈ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਉਹਦਾ ਜੀ। ਮਿਸਾਲ ਕਲਬ ਚੂਹਾ, ਫਰਮਾਦਨੀ ਇਮਾਨਦਾਰ ਪਾਕ ਹੈ ਔਰ ਕਾਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਨੂਰ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ। ਫਰਮਾਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੋਮਿਨ ਸੁੱਚਾ ਸਿੱਕਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਾਫਿਰ ਖੋਟਾ ਸਿੱਕਾ ਹੈ, ਔਰ ਦੋਵੇਂ ਇਸ ਭੱਠੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਖੇ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਖਾਸ਼ਾਤ ਦੀ ਭੱਠੀ 'ਚ ਦੋਵੇਂ। ਫਰਮਾਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਖਾਲਸ ਸੋਨਾ ਹੈ ਉਸ ਦਾ ਚਾਨਣ ਵੱਧਦਾ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗ ਵਧੇ ਉਵੇਂ ਉਵੇਂ ਉਹਦੇ ਸੋਨੇ ਦੀ ਲਾਟ ਹੋਰ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਖੋਟਾ ਤਾਂਬਾ ਹੈ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦੇ ਜਾਓ ਉਵੇਂ ਉਵੇਂ ਕਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂਦਾ, ਉਵੇਂ ਉਵੇਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂਦਾ। ਜਨਾਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਖੋਟ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪਾਕ ਹੋਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਨੂਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆਇਆ, ਉਹ ਕਿਹਾਵੇ। ਔਰ ਉਹ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਨੂਰ ਦਸਤਰਖਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਮਾਬ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤੋਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਨੂਰ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਰਤ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਈਮਾਨ ਦਾ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਈਮਾਨ ਦਾ ਹੋਣਾ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ, ਹਰ ਮਾਂ ਸਿਵਾ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਦਿਲ ਨੂੰ ਪਾਕ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਅਲਹਮਦ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹ ਕੇ, ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਕੁਲ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹ ਕੇ, ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੇ ਵਾਸਤੇ